तो हे गाइस, वेलकम टू माय चैनल। और आज मेरे पास एक माइक डिलीवर हुआ है जो मैंने फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया था, जो है बूया का YM1। आपको उल्टा दिख रहा होगा मिरर इफेक्ट की वजह से। तो मैंने पहले शूट कर लिया, उसके बाद मैं अभी इंट्रो शूट कर रहा हूँ। तो ये बॉक्स ओपन है, तो कुछ ऐसा ही सीन है। और तो अभी अनबॉक्सिंग रिव्यू सब आप देख लो, आगे ही आ रही है। और उसको ऐसा आ रही है, तो फ़ोन सीधे कर लेना, तो देख लो। ये है इसका डब्बा माइक का, ये है बूया का YM1। और ये इसका डब्बा है। यहाँ पे इसकी मेन स्पेसिफिकेशंस लिखी हुई हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है सुपर साउंड फॉर प्रेजेंटेशंस एंड वॉइस रिकॉर्डिंग। मैं कैसे बोल रहा हूँ। और इधर फीचर्स लिखे हुए हैं, ये फीचर्स लिखे हुए हैं, और इधर ये स्पेसिफिकेशंस लिखी हुई हैं। आप पॉज करके पढ़ सकते हो। तो ये इसका डब्बा है, और नीचे से ऐसा है, क्लिप्स ऊपर से ऐसा है। तो ओपन करते हैं। ये यहाँ से ऐसे निकाला, ये ऐसे। हमें इसके अंदर एक बैग मिला है, तो मैं बैग को निकाल लेता हूँ। और मिली है ये वाली ये डॉक्यूमेंट्री, जो कोई नहीं पढ़ता, लेकिन हम कभी माइक नहीं यूज़ किए तो पढ़ लेंगे। ये है उसका बैग, ये है माइक का बैग। और इसे अब ओपन करते हैं। इसके अंदर श्योर माइक होगा। ये खुल गया। अब मैं माइक इसमें से निकाल लेता हूँ। तो मैंने माइक को यहाँ निकाल लिया है, और ये है हमारा माइक। ये आपको यहाँ पे आप बैटरी पुट कर सकते हो। ये ऐसे ओपन हो जाता है, ये ऐसे ओपन हो जाता है। वो रिकॉर्ड नहीं हुआ था, बैटरी दिखा रहा था। तो ये है बैटरी के लिए एक प्लेस। तो ये ऐसे खुल जाता है। तो यहाँ पे बैटरी आप पुट कर सकते हो। मैं इसको फिर से बंद कर देता हूँ। और यहाँ पे ये एक शटर है, जो आप ओहो ऐसे ऊपर नीचे कर सकते हो। और अगर कैमरा फोकस कर रहा है तो आपको दिख रहा होगा, इसमें ऑप्शंस हैं, कैमराज, ऑफ एंड स्मार्टफोन। तो ऑफ करके रखेंगे तो आपका स्मार्टफोन से काम करेगा, लेकिन अगर कैमराज की तरफ रखेंगे तो ऑब्वियसली कैमरा से होगा। और इस वाले जो बैग था उसके अंदर मुझे एक और प्लास्टिक मिला था, तो मैं इसे भी निकालता हूँ। कुछ इस तरह से रैप होके और रोल होके। तो इसके कंटेंट्स भी हम देख लेते हैं। ओह निकल लो। अंदर एक विंड स्क्रीन है, जो निकल गई। तो इसमें जो मैंने बैटरी के बारे में बताई है, ये बैटरी है छोटी सी, आप पुट कर सकते हो। ये 1/8 4 पोल गोल्ड प्लग है, जो DSLRs और दूसरे कैमराज में यूज़ होता है। और ये 3.5 mm जैक है। और ये है आपका विंडस्क्रीन, जो मैं लगा दूंगा या फिर नहीं भी लगाऊं। और इस तरह से आपको ये मिलता है। ये है मेन माइक, और ये एक लैपल क्लिप है। तो कुछ इसी टाइप का है। तो यही है इसके अंदर। और इसमें जो बैटरी दी गई है वो है LR44 बैटरी। और इसकी जो ये केबल है, ये टोटल केबल 6 मीटर्स की है। और इसमें 3.5 mm जैक भी दिया ही हुआ है फ़ोन्स के लिए। और ये माइक टोटल 2.5 ग्राम्स का है, और पावर मॉड्यूल इसका 18 ग्राम्स का है। तो अभी मैं इसको आप टेस्ट करके आपको बताता हूँ।
अब इसका टेस्ट करते हैं। तो ये है हमारा माइक मिन और ये है 3.5 mm जैक जो हमारे फ़ोन में लगेगा, और ये है इसका बैग, ये है बैटरी, ये 1/8 4 पोल गोल्ड प्लग, तो ये सब है, और ये विंड स्क्रीन जो मैं अभी नहीं लगा रहा। तो अभी मैं एक सॉन्ग प्ले करता हूँ और नॉर्मल अपनी विदाउट माइक के मेरी आवाज़ कैसी आ रही है और माइक के साथ कैसी आ रही है, मैं आपको ज़रूर बोलता हूँ कि इसकी आवाज़ जितनी पहले आ रही होगी वो कम हो जाएगी। तो ये वाला मैं पकड़ लेता हूँ हाथ में, पहले इसको ऑन कर लेता हूँ, सॉन्ग को ऑन हो गया सॉन्ग। तो अभी सॉन्ग ऑन हो गया, मैं बोल रहा हूँ ताकि आपको पता चले इसकी वॉइस कैसी आ रही है। और अब मैं इसे इंसर्ट करता हूँ। तो इंसर्ट करने मैंने इंसर्ट कर दिया है और अब मैं माइक हाथ में पकड़ लग रही हूँ और मेरी गारंटी होगी कि इसकी आवाज़ थोड़ी कम हो गई होगी, और एकदम यहीं पे बज रहा है तो बहुत ज़्यादा भी कम नहीं कर सकते हैं। लेकिन अगर कहीं डीजे बजते रहता है, शादी वादी होते रहती है, तो उस टाइम के लिए बहुत बेस्ट माइक है। बहुत होते हैं जो नॉइज़ कैंसिलेशन करते हैं। तो अभी मैंने सॉन्ग बंद कर चुका है क्योंकि कॉपीराइट आ सकता है। तो ऐसा ही कुछ ये माइक है, मुझे तो बहुत अच्छा लगा, मेरे फर्स्ट इंप्रेशंस बहुत अच्छे हैं, रिव्यू भी मुझे तो बहुत अच्छा लगा ये माइक। इसकी जो केबल है वो 6 मीटर की है, तो अगर आप कुछ आउटडोर शूट कर रहे हो तो और माइक की ज़रूरत है तो ये बहुत बेस्ट होगा। तो यही था आज की वीडियो में, मैंने इसका किया है, आज की वीडियो में मैंने किया इसका रिव्यू, अनबॉक्सिंग प्लस फर्स्ट इम्प्रेशन। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दें, शेयर कर दें, सब्सक्राइब कर दें, जल्दी से लाइक का बटन ठोक दीजिए। 5000 में हमें अभी के अभी लाइक चाहिए, सब्सक्राइबर तो है नहीं पर हाँ, तो मैं एक्टिंग कर रहा था। तो आज के वीडियो के लिए इतना ही, सब्सक्राइब करके जाना और थैंक्स फॉर वॉचिंग।